और हमारे ये सर बहुत अच्छी स्पीच दे रहे थे। हिंदू मुस्लिम का शेर देखिएगा। ये है हिंदू व मुसलमान, ये कहाँ तक यारों। ये है हिंदू व मुसलमान, ये कहाँ तक यारों। ये है हिंदू व मुसलमान, ये कहाँ तक यारों। आओ एक दूजे को सीने से लगाया जाए, आओ एक दूजे को सीने से लगाया जाए, आओ एक दीप मोहब्बत का जलाया जाए। और आप तमाम अधिकारी हमारे तशरीफ फरमाएं। आखिरी शेर इनके हवाले से समाप्त फरमा लें। आओ एक दीप मोहब्बत का जलाया जाए, नफरतें खत्म न होंगी जो न हम एक हुए। नफरतें खत्म न होंगी जो न हम एक हुए। एक कदम अमन की जानिब भी बढ़ाया जाए, आओ एक दीप मोहब्बत का जलाया जाए। आखिरी पंक्तियां देखिए। मैं इस वजह से सामने आया हिम्मत करके, क्योंकि अक्सर मैं रात में वापसी करता हूँ प्रोग्रामों से, तो चाह रहा था कहीं उद्दीन साहब अगर मिल गए तो पकड़ के अंदर समाज अनुराग पाठक की दूसरी फरमा। देखिए, अब चरागे मुहिब जलाना है, अब चरागे मुहिब जलाना है, नफरतों को भी अब मिटाना है। अब चरागे मुहिब जलाना है, नफरतों को भी अब मिटाना है। और हिंदू मुस्लिम भी सब रहें मिलकर, हिंदू मुस्लिम भी सब रहें मिलकर, ऐसा हिंदुस्तान बनाना है, ऐसा हिंदुस्तान।